नमस्कार दोस्तों, वेलकम फ्रेंड्स। आज हम बात करेंगे टस्क्यू DX सिरप के बारे में। आज जानेंगे इसके यूज, डोज, साइड इफ़ेक्ट क्या क्या है, सही मात्रा में डॉक्टर इसको क्या प्रयोग लेते हैं, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, इसका डोज क्या क्या है डॉक्टर रिकमेंडेड, वही हम बताएंगे आज। चलिए स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, वेलकम फ्रेंड्स। आप देखना शुरू कर चुके हैं मेडी यूट्यूब चैनल ऑन स्टेबल ऑफ एडवांस मेडिकल नॉलेज। आज हम जानेंगे टस्क्यू DX सिरप के बारे में। पहले जान लेते हैं ये इसके प्राइस क्या क्या है। इसके प्राइस टाइम के अकॉर्डिंग बढ़ भी सकता है। ये अभी 96 अभी टाइम के अकॉर्डिंग चल रहा है। ये ब्लू क्रॉस लेबोरेटरी प्राइवेट लिमिटेड ने बनाया है। अब जानेंगे इसका कॉम्पोजिशन क्या क्या है। इसका अंदर फेनाइलडेप्थ्रिन और क्लोरोफेनमाइन और डेक्सामेथासोन ये स्टेटड में बनाया गया है, जिसके अंदर डेक्सामेथासोन 50 mg, डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg और मैलेट वो है 2 mg और हाइड्रोक्लोराइड 5 mg। इसके यही स्ट्रेंथ में बनाया गया है। अब जानेंगे डॉक्टर इसको प्रयोग क्या क्या में लाते हैं। डॉक्टर इसको सूखे खांसी यानी ड्राई कफ, ये वाला सिचुएशन जब ज़्यादा हो जाए तभी इसको प्रयोग लेते हैं। और खांसी के साथ बलगम कम आना, ड्राई कफ यानी साउंड बार बार चेंज हो जाना, सूखे खांसी जिसको हम बोलते हैं। और एलर्जिटिक कारण में जो छींके आते हैं और डस्ट एलर्जी के कारण जो छींके आते हैं, उसको ठीक करने के लिए, आंखों लाल हो जाना, उसको ठीक करने के लिए भी डॉक्टर इसको ज़्यादा प्रयोग लेते हैं। अब जानेंगे डॉक्टर इसको डोज क्या क्या निर्धारण करते हैं। इसका तो सही मात्रा में डॉक्टर रोगी का सीवियरिटी और एज देख के डोज निर्धारण करता है। फिर भी जो नोटबुक में रिकमेंडेड है नॉर्मल हो। डॉक्टर का साथ ये बात करने के बाद भी ये डोज मैं बताता हूँ। ये डोज है हर दिन 5 ml करके 2 आप ले सकते हैं खाने के बाद। ये डॉक्टर के सलाह से ही ले, डॉक्टर के सलाह के बिना ना ले। अब जानेंगे इसका कॉन्ट्राइंडिकेशन क्या क्या है। जिसको हार्ट डिजीज है उसको नहीं देना, और जिसको कैंसर, लिवर कैंसर रिलेटेड शिकायत है उसको नहीं दिया जा सकता। अब जानेंगे इसको वार्निंग्स क्या क्या है। इसको बच्चे से दूर रखिए। ये लेने के बाद थोड़ा सा नींद भी आ सकता है। ये शेड्यूल G ग्रुप का मेडिसिन है। इसको डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन से ही ले। इसको 4-5 दिन लेने से ही पूरी तरह से खांसी गायब हो जाता है। आज जान लिया आपने टस्क्यू DX सिरप के बारे में। अच्छा करता हूँ आप सबका अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही आगे इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो पर। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे रहिए, धन्यवाद।